नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेडिकिट्स पे। आज के वीडियो में हम डिटेल में स्टडी करेंगे 3 सबसे अच्छी खांसी के सिरप के बारे में, जिनको यूज करने के बाद आपको कभी भी दोबारा खांसी नहीं होगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम क्रमांक वाई क्रमांक जानेंगे कि किससे अच्छा कौन सा सिरप है। हमारे पास 3 सिरप हैं, टोरेक्स है, बेनिड्रिल है और है आपका पायरिटोन CS सिरप। सबसे पहले हम जानते हैं टोरेक्स सिरप के बारे में। तो टोरेक्स कप सिरप है ये। अगर हम इसके मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की बात करें तो ये टर्की फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। अगर हम इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg होता है, टर्पिन हाइड्रेट 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड 125 mg, सोडियम साइट्रेट 55 mg है। अगर हम इसके फ्लेवर की बात करें तो मेंथोलेटेड सिरप बेस है। कलर की बात करें तो पंसी 4R है। और हम अगर इसके डोज की बात करें तो हम इसे खोल के देखते हैं। इसमें 5 ml का एक ढक्कन है, तो आप 10 ml दिन में 3 बार इसको ले सकते हैं। और अगर अचानक कभी आपको खांसी आने लगती है, जैसे क्या होता है कि खांसी आती है तो लगातार खांसी आते ही जाती है, तो आप कभी भी जब भी खांसी आए एक ढक्कन आप यानी कि 5 ml पी सकते हैं। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, खांसी के सिरप के नहीं होते हैं। और इस सिरप को आप डॉक्टर के सलाह के बिना भी यूज कर सकते हैं। ओवर द काउंटर इस सिरप को आप ले सकते हैं। अब हम दूसरे सिरप की बात करें, वो है हमारे पास बेनिड्रिल। एक खांसी, सर्दी और गले में खराश के लिए भी काम करता है। अगर हम इसके कंटेंट्स की कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डाइफेनिहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 14.08 mg होता है, अमोनियम क्लोराइड 138 mg है, सोडियम साइट्रेट 57.03 mg है, इथेनॉल 0.2625 ml है। अगर हम देखें कि बेनिड्रिल और टोरेक्स में कौन सा सिरप ज़्यादा अच्छा है तो बेनिड्रिल है। अगर आप टोरेक्स यूज कर रहे हैं उससे नहीं ठीक हो रहा है तो आप बेनिड्रिल का यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जितने भी कंटेंट्स हैं वो टोरेक्स से बेटर हैं। आप देख सकते हैं इसमें जितने भी दिए हैं कंटेंट्स कितने कितने mg हैं, उनसे बेनिड्रिल में ज़्यादा है, तो इसका रिजल्ट भी टोरेक्स से ज़्यादा बेटर है। अगर आप टोरेक्स ले रहे हैं उससे नहीं ठीक हो रहा है तो आप बेनिड्रिल का यूज कर सकते हैं। अगर हम इसके डोज की बात करें तो इसे भी 10 ml ले सकते हैं दिन में 3 बार, और अगर कभी भी ज़्यादा खांसी आ रही है तो कभी भी 5 ml आप ले सकते हैं, चाहे वो 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा का अंतराल ही क्यों न हो। अब हम तीसरे सिरप की बात करें तो वो है हमारे पास पायरिटोन CS सिरप। अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें क्लोरफिनामाइड मैलेट 4 mg है, डेक्सोमेथोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg है। और अगर हम इसके रेट की बात करें तो 113 रुपये का ये है, कप सुप्लीमेंटेड है। अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो क्लोरफिनारामाइन मैलेट विद डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड ब्रोमाइड सिरप है ये। अगर हम इसके काम करने की बात करें कि कौन सबसे ज़्यादा बेटर है, तो अगर इन दोनों सिरप से भी आपका खांसी नहीं ठीक हो रहा है तो इस सिरप को आप यूज करें। अभी तक इसके कोई भी ऐसे केस नहीं आए हैं कि आपको खांसी है, आपने इस सिरप को पिया और आपका खांसी ठीक नहीं हो रहा है। तो किसी भी प्रकार की खांसी हो, पुरानी हो, नई हो, अगर नहीं ठीक हो रही है तो आप पायरिटोन CS सिरप का यूज करें, बिल्कुल 100% ठीक होगी, हमारा दावा है ये। आप इसको डॉक्टर के सलाह के बिना भी ले सकते हैं। ओवर द काउंटर इस सिरप को आप ले सकते हैं, बच्चों को भी पिला सकते हैं, बड़ों को भी पिला सकते हैं। 10 ml दिन में 3 बार दें, और अगर कभी भी ज़्यादा खांसी आ रही है तो 5 ml आप दे सकते हैं। इनसे जुड़ी किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। इसी प्रकार के अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।